से पक्षी अपने बच्चों के लिए पानी लेकर आता है, लेकिन मुंह में नहीं, अपने शरीर में। ये है पेंटेड सैंडग्रूस। ये सूखे इलाकों में रहता है जहाँ पानी मिलना बहुत मुश्किल होता है। अब सोचो, जब इसके बच्चे प्यासे होते हैं तो ये क्या करता होगा। सिर्फ मेल बर्ड सुबह सुबह पानी के सोर्स पर जाता है और अपने पेट के स्पेशल फेदर्स में पानी सोक कर लेता है। ये फेदर्स टाइटली पैक्ड होते हैं, स्पंज की तरह पानी एब्जॉर्ब करके उसे पकड़ कर रखते हैं। और सबसे हैरान करने वाली बात, ये इतनी लंबी उड़ान भरता है लेकिन पानी गिरता ही नहीं, क्योंकि पानी बाहर लटका नहीं होता, अंदर एब्जॉर्ब होता है। और ये बर्ड बहुत स्टेबल उड़ता है। फिर ये कई किलोमीटर दूर अपने नेस्ट तक पहुंचता है, जहां फीमेल ग्राउंड पर बने नेस्ट में बच्चों को संभाल रही होती है। ग्राउंड नेस्ट होने की वजह से खतरा भी ज्यादा होता है, लेकिन जैसे ही मेल आता है, बच्चे सीधे उसके फेदर से पानी पीते हैं। मतलब ये अपने शरीर को ही पानी की बोतल बना